आज गुड़गांव में लगातार हो रही बारिश ने हालात बिगाड़ दिए। स्कूल और ऑफिस बंद करने पड़े। आईएमडी ने साफ कह दिया कि ये बारिश नहीं है, ये खतरे का अलर्ट है। सोचिए, जैसे कि इस एक्सपेरिमेंट में हमने देखा था, लबालब भरे ग्लास में भी 208 पीने डालने के बाद भी पानी बाहर नहीं छलका। क्यों? सरफेस टेंशन की वजह से ही जमीन और ड्रेनेज सिस्टम में भी एक लिमिट तक पानी अंदर जाता है, लेकिन जब बारिश का प्रेशर सरफेस टेंशन के प्रेशर से ज्यादा हो जाता है, तो फिर पानी हर जगह फैल जाता है, यानी कि फ्लड जैसी स्थिति बन जाती है। साइंस और नेचर हमें यही सिखाता है कि हर चीज की एक सीमा होती है। सो डेली साइंस के ऐसे अच्छे अच्छे फैक्ट जानने के लिए फॉलो कर लीजिए।